हाय फ्रेंड्स, आप लोग कैसे हैं। आज मैं अपनी छोटी बहन स्वर्णा के दोस्त से मिलवा रहा हूँ। वह एक प्यारी सी छोटी सी नन्ही कैट है। स्वर्णा हमेशा उसके साथ खेलना पसंद करती है और वह भी उसके साथ खेलती है, पर हमने अभी उसका नाम नहीं रखा। कोई प्यारा सा नाम बताए। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट करना ना भूलें। हैव अ नाइस डे।